हेलो, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। पिछली वीडियो में बेटा आपको ए की साउंड करवाई गई थी और बताया था कि 5 वावल्स होते हैं ए, ई, आई, ओ, यू। तो उसमें से हमने ए की साउंड की थी और आज हम ई की साउंड करेंगे। ये देखिए बेटा, लिखा हुआ है WEB, बन गया वेब। आगे है BED, बेड। PEN, पेन। LEG, लेग। EGG, एग। HEN, हैन। इस तरह बहुत सारे वर्ड होते हैं बेटा जिसे आप साउंड कर सकते हैं। तो आप देखेंगे सभी वर्ड्स में ई आया हुआ है। ये देखिए ऊपर से WEB, वेब। और बेड में भी देखेंगे तो ई आया हुआ है बेटा, BED, बेड। तो ये हमारी ई की साउंड है। क्या है बेटा? ये हमारी ई की साउंड। इसी तरह दोबारा से देखिए, PEN, पेन। LEG, लेग। EGG, एग। HEN, हैंड। इस तरह के बहुत से वर्ड्स होते हैं बेटा जिन्हें आप रखें और आपकी बुक्स में पीछे दिए भी हुए हैं। आप इन्हें रिवीजन कर सकते हैं बेटा। ये